हेलो नमस्ते। मैं हूं प्रतिभा और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको 5 माइक्रोवेव हैक्स बताऊंगी जो हम सबके बड़े ही काम की हैं, जिन्हें मैं भी फॉलो करती हूं और जिनसे मेरे समय और पैसे दोनों की बचत होती है। फ्रेंड्स, हैक बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी स्क्रीन पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, कई बार हम आटा एक्स्ट्रा गूंद लेते हैं या रात का आटा बच जाता है तो उसे हम यूं ही फ्रिज में रख देते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग वो आटा इतना सख्त हो जाता है कि उससे पराठे या चपाती बनाना मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए आपको करना ये है कि उस सख्त आटे को या डो को एक माइक्रोवेव सेफ बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। इस तरह से में रख दिया है। पावर पे 25 सेकेंड के लिए, हाई पावर पे 25 सेकेंड के लिए हम इसको माइक्रोवेव कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने हाई पावर पे 25 सेकेंड के लिए डो को माइक्रोवेव कर लिया और देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है हमारा डो और ये बिल्कुल पूरी पराठे या चपाती बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। फ्रेंड्स, जब भी हम स्टफ वेजिटेबल कढ़ाई में बनाते हैं तो बहुत सारा ऑयल लगता है, यानी हमें ऑलमोस्ट डीप फ्राइंग करना पड़ता है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही नुकसानदेह है। तो आप ये कर सकते हैं कि जैसे यहाँ पे मैंने स्टफ बैगन लिया है और स्टफ पोटैटो लिया है, इसको आप अच्छी तरह से स्टफ कर दें और फिर इसको माइक्रोवेव की टर्न टेबल पे इस तरह से रख दें। इस तरह से आप स्टफ वेजिटेबल को फैला दें। इस तरह से रखने के बाद 4 मिनट के लिए हाई पावर पे इसको माइक्रोवेव कर ले। देखिए 4 मिनट बाद हमारी वेजिटेबल बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। अब आप इसको 1 या 2 चम्मच में कढ़ाई में शैलो फ्राई कर ले ताकि ये थोड़े क्रिस्पी हो जाए और बिल्कुल कम ऑयल में हमारे स्टफ वेजिटेबल्स तैयार हैं। फ्रेंड्स, अगर लो कैलोरी चटपटा चना बनाना है तो आपको करना ये है कि थोड़े से भीगे चने हमने एक माइक्रोवेवेबल बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और 1 चम्मच उसमें तेल डाल दिया है। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। थोड़ा सा कटा हुआ बारीक कटा प्याज मिला दिया है, थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड कर दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको 3 मिनट के लिए हाई पावर पे माइक्रोवेव कर लेंगे। तीन मिनट हो गए और हमने इसको माइक्रोवेव से निकाल लिया। अब हम इसको एक सेपरेट बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें बारीक कटी हुई प्याज और हरी धनिया मिला देंगे। लीजिए, हमारा लो कैलोरी वाला वेट लॉस का नाश्ता रेडी है। फ्रेंड्स, सूप्स वगैरह में हमने इस तरह के चौकोर ब्रेड के पीसेस देखे होंगे, इन्हें हम ब्रेड क्रूटॉन्स बोलते हैं और ब्रेड क्रूटॉन्स आप घर पे ही बना सकते हैं। जो घर में ब्रेड की स्लाइसेस बच जाती हैं उसी को मैंने यहाँ छोटे छोटे चौकोर पीसेस में काट लिया है और अब मैं इसको माइक्रोवेव में 2 मिनट के लिए हाई पावर पे माइक्रोवेव कर लूँगी। इस तरह से ट्रे टेबल पे फैला दिया है, 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लूँगी। और देखिए, हमारे अच्छे ब्रेड क्रूटॉन्स बिल्कुल क्रिस्पी तैयार हैं सूप्स के लिए। आप चाहें तो इसी से आप ब्रेड क्रम्स भी बना सकते हैं। इसको ग्राइंडर जार में डाल के इसको ग्राइंड कर लीजिए और आपके ब्रेड क्रम्स रेडी हैं कटलेट के लिए। फ्रेंड्स, कसूरी मेथी अगर हम मार्केट से लेते हैं तो वो काफ़ी हमें महंगी पड़ती है, तो हम घर में ही कम खर्चे में कसूरी मेथी बना सकते हैं। आजकल मेथी का सीज़न भी है। आप पत्ते अलग कर लीजिए, उसको अच्छी तरह से धो के उसका पानी सुखा लीजिए और फिर इसको माइक्रोवेव में नीचे जो उसके टर्न टेबल होती है उस पर फैला लीजिए। इस तरह से टर्न टेबल पे इसको फैला लिया और 2 मिनट के लिए हाई पावर पे माइक्रोवेव कर लेंगे। 2 मिनट के बाद ये देखिए कितनी अच्छी हमारी कसूरी मेथी तैयार है और इसका कलर भी ग्रीन कलर एज सच रिटेन्ड है। ये देखिए, ये काफ़ी अच्छा ड्राई हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के 5 माइक्रोवेव हैक्स। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें
थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड हैव अ नाइस डे। फ्रेंड्स, ये था पार्ट 1 और पार्ट 2 जो है वो बहुत ही जल्दी मैं पार्ट 2 भी रिलीज़ करूँगी माइक्रोवेव हैक्स का। थैंक यू।